क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और थिक क्रीमी स्पूटम हो तो कौन सी होम्योपैथी में एक अच्छी याद आती है? ये म्यूकस को पतला करता है और खांसी में राहत देता है। आज हम बात करने वाले हैं होम्योपैथी की एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन बाल्समम पेरुवियनम के बारे में। फूड और म्यूकस की वॉमिटिंग, कटार ऑफ स्टमक, यूरिन स्कैंटी, यूरिन में ज्यादा म्यूकस सेडिमेंट, कटार ऑफ ब्लैडर, थिक और प्रोफ्यूज नेजल डिस्चार्ज, क्रॉनिक फेटेड नेजल कैटार और नोज के अराउंड एक्जेमा और अल्सरेशन। ब्रोंकियल कटार और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में थिक क्रीमी म्यूकोप्यूरेंट एक्सपेक्टोरेशन, चेस्ट में लाउड रेल्स और लूज कॉफ और नाइट स्वेट्स और हेक्टिक फीवर होते हैं।